نحمده ونصلي ونسلم على رسوله النبي الكريم وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم صلاة وسلاما كثيرا كثيرا. توفیق الہی اپنے مرشد پاک کی برکت سے عشاء کی اس نشست میں فضائل ایمان کا درس چل رہا ہے. اللہ تعالیٰ اس درس کی برکت سے ہمارے ایمان کی حفاظت فرمائے اور موت تک قبر تک اللہ ہمارے ایمان کو سلامت رکھے. ایمان کی خصلتیں اور ایمان کی صفات کے بارے میں بات چل رہی ہے. گزشتہ کل جو حدیث مبارکہ عرض کی گئی اس میں اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, تم میں سے کوئی شخص اس وقت تک مومن نہیں ہو سکتا جب تک کہ اس کی خواہشات اس دین کے تابع نہ ہو جائیں جس کو میں لے کر آیا ہوں. اس پر بات چل رہی تھی کہ ایک طرف اللہ کے دین کی خواہش ہے, اللہ کے دین کو غالب کرنا ہے, اور ایک طرف انسان کے اندر نفسانی شہوانی خواہشات ہیں. تو جب تک انسان ان نفسانی اور شہوانی خواہشات کو پامال نہیں کرتا اس وقت تک اللہ کا دین اس کی زندگی کے اندر غالب نہیں آ سکتا, اور اسے غالب کرنے کا راستہ یہی ہے کہ ان خواہشات کو مغلوب کرے, ان خواہشات کو کمزور کرے. اور جب ان خواہشات کو کمزور کرے گا, ان خواہشات کو مغلوب کرے گا, تو یہ خواہشات کمزور ہوں گی. کیونکہ انسان کے اندر دو قسم کی طاقتیں ہیں, دو قسم کی قوتیں ہیں. ایک انسان کے اندر روحانی قوت ہے اور ایک انسان کے اندر نفسانی قوت ہے. جب آدمی نیکی کرتا ہے, اللہ کا ذکر کرتا ہے, تو اس نیکی اور اللہ کے ذکر کا یہ اثر ہوتا ہے کہ اس کی روحانیت قوی ہوتی ہے اور وہ روحانیت نفسانیت کے اوپر غالب آتی ہے, نفسانیت کو مغلوب کر دیتی ہے. اور اگر آدمی اللہ کے دین کی اطاعت نہیں کرتا, نہ ذکر کرتا ہے, نہ تلاوت کرتا ہے, نہ نمازوں کی پابندی ہے, فسق و فجور والی زندگی, آزادی والی زندگی, بے باکی والی زندگی, تو پھر ایسا شخص اپنی خواہشات کی آبیاری کرتا ہے, ان خواہشات کو تقویت دیتا ہے, اور پھر وہ خواہشات اتنی قوی ہو جاتی ہیں کہ قدم قدم پر انسان کے لیے مشکلات کا سبب بنتی ہے کہ اس کے لیے دین پر عمل کرنا مشکل ہو جاتا ہے, وہ خواہشات اتنی قوی ہو جاتی ہیں. اس لیے خواہشات کو ہمیشہ گھٹانا چاہیے. اگر انسان آسان زندگی گزارنا چاہتا ہے تو اس آسان زندگی گزارنے کا نسخہ بھی یہی ہے کہ خواہشات کو گھٹایا جائے اور خواہشات کو محدود کیا جائے اور اللہ کے دین کو غالب کیا جائے. اور دین کو غالب کرنے کا طریقہ یہی ہے کہ جس وقت جس نیکی کا موقع ہو اس نیکی کو کر لیا جائے, ہمت کر کے, حوصلہ کر کے اس نیکی کو کر گزرے, اور اس سے پہلے اپنے اندر ایک عزم اور ارادہ پیدا کرے, عزم ارادہ کہ میں نے نیکی کے ساتھ زندگی کو گزارنا ہے. اور یہ عزم اور یہ ارادہ کہ جب کسی نیکی کا موقع آئے گا میں نے وہ نیکی کرنی ہے, میں نے اس نیکی کو نہیں چھوڑنا, تو جب پہلے سے ایک عزم اور ارادہ ہوگا تو اس کے لیے جب نیکی کا موقع آئے گا نیکی کا کرنا آسان ہو جائے گا. اب اسے کچھ کرنے کی ضرورت نہیں ہوگی, بس یہ نیکی کر گزرے گا. اور اگر پہلے سے عزم اور ارادہ نہیں ہے تو پھر کیا ہوگا, اندر سے تذبذب ہوگا, کروں یا نہ کروں, آج کروں یا کل کروں, صبح کروں یا شام کروں, تذبذب ہوگا. تو پہلی چیز یہ ہے کہ اپنی نیت کو خالص کر کے اپنے اندر ایک عزم اور ارادے کو پیدا کرنا چاہیے.
ये अज़्म और इरादा कि मैंने नेकी करनी है जिस वक्त जिस नेकी का मौका आ जाए, और ये अज़्म और इरादा कि मैंने गुनाह से अपने आप को बचाना है। गुनाह क्या है? ख्वाहिशात नफसानी की पैरवी का नाम गुनाह है। जिस चीज को नफ्स चाहे, जिसमें नफ्स को लज्जत और मजा आए, जाहिर है कि वो गुनाह है, अल्लाह की नाफरमानी है कि अपने नफ्स की बंदगी कर रहा है, उस मौला की, उस रब की बंदगी नहीं कर रहा। वो रब जिस काम से नाराज होता है, तेरा नफ्स उस काम से खुश होता है और तू नफ्स को खुश कर रहा है और अपने रब को नाराज कर रहा है। तो ये अज़्म और इरादा कि नेकी के मौके पर मैंने नेकी को करना है, और इसी तरह से जब किसी गुनाह का मौका आए तो मैंने गुनाह से अपने आप को बचाना है। और ये बात भी जहन में रखनी चाहिए कि दोनों काम इख्तियारी है, गैर इख्तियारी नहीं है, इख्तियारी है। नेकी के मौके पर इंसान नेकी कर सकता है और गुनाह के मौके पर गुनाह से बच सकता है। अगर मुश्किल अगर नजर आ रही है या मुश्किल महसूस हो रही है, वो मुश्किल अपने अंदर की मुश्किल है, उसका खुद मुकाबला कर। किस चीज से मुकाबला? हिम्मत के जरिए से मुकाबला, उस ख्वाहिश को तोड़कर मुकाबला। कल भी मैं वाकयात अर्ज कर रहा था ना कि अल्लाह वालों ने जायज चीजों के अंदर अपने नफ्स पर रुकावट डाली है, जायज चीजों में इस पर पाबंदी और कैद डाली है। किसी चीज को खाने को जी चाहा, खाना हलाल था, जायज था, नहीं खाया, तर्क कर दिया। किस लिए? कि जब किसी नाजायज का मौका आएगा तो हमारा नफ्स मुजाहिदे का आदी होगा, लज्जतों का आदी नहीं होगा, मुजाहिदे का आदी होगा। उस नफ्स को शिकस्त देना आसान हो जाएगा। तो इसलिए अपने अंदर की चीज है ना, अब उसके अंदर दोनों कुव्वतें मौजूद हैं, एक तरफ रूहानी कुव्वत मौजूद है, एक तरफ शहवानी नफसानी कुव्वत मौजूद है। और ऐसा हो नहीं सकता, शैतान तो धोखा देता है। शैतान तो कहता है कि एक दफा दिल भर के गुनाह कर ले, एक दफा दिल भर कर अपनी ख्वाहिश को पूरा कर ले, फिर उसके बाद ना करना। और ये बंदा है कि शैतान के बहकावे में आ जाता है। शैतान तो दुश्मन है, वो तो अदुव्वु मुबीन है, खुला हुआ दुश्मन है। ये उसके बहकावे में आता, कहता अच्छा एक दफा दिल भर के देख लो, फिर उसके बाद नहीं देखेंगे। और ये एक दफा का दिल भर के देखना दिल के अंदर रोग लगा देता है, दिल के अंदर एक रोग पैदा कर देता है, और फिर वो बहुत सी दफा देखने का जरिया बन जाता है। तो इसका इलाज किसी को देखना नहीं था, इसका इलाज को ना देखना था। देखने के अंदर क्या है? देखने में नफ्स को लज्जत और मजा आता है। और ना देखने में क्या है? ना देखने में नफ्स को तकलीफ होती है और अल्लाह राजी होता है। अब एक है अपने नफ्स को राजी करना और एक है अपने अल्लाह को राजी करना। तो सोच ले भाई, किसको राजी करना चाहिए और किसको राजी करने में फायदा है? कि जब हम अपने नफ्स की ख्वाहिश को पूरा करेंगे, नफ्स कहता है किसी को घूर ले, किसी को तक ले, तो नफ्स को खुशी मिलती है, नफ्स खुश होता है, अल्लाह नाराज होता है। और जब ये नफ्स की ख्वाहिश को पामाल करता है, कुचलता है, अल्लाह राजी होता है, नफ्स नाराज हो जाता है। तो किसको नाराज करना चाहिए? क्या अल्लाह को नाराज करना चाहिए? अल्लाह को नाराज करने का तसव्वुर भी जहन में नहीं आना चाहिए। और इस नफ्स को बार बार नाराज करना चाहिए, इस ख्वाहिश को बार बार पामाल करना चाहिए। और जितनी दफा इंसान इस नफसानी ख्वाहिश को पामाल करता है, याद रखिए कि उसे फर्ज दर्जे का सवाब मिलता है, फर्ज दर्जे का। जैसे नमाज पढ़ के अल्लाह का कुर्ब हासिल होता है, अरे इस नफसानी ख्वाहिश को पामाल करके उसी दर्जे में अल्लाह का कुर्ब हासिल होता है, क्योंकि गुनाह से बचना फर्ज है। तो फर्ज दर्जे का कुर्ब वहां पर भी मौजूद है। उस अल्लाह के कुर्ब को हासिल करना चाहिए। और अल्लाह और बंदे के दरमियान अगर कोई चीज रुकावट है, कोई हिजाब है, कोई पर्दा है, यही ख्वाहिशात नफसानी, ये नफसानी ख्वाहिशात, ये लज्जात, ये शहवात, ये अल्लाह और बंदे के दरमियान रुकावट है और ये बंदे को अल्लाह से दूर करने वाली चीजें हैं। इसलिए इन ख्वाहिशात को पामाल करना चाहिए, इन ख्वाहिशात के लिए नहीं जीना चाहिए। जीने का मकसद अल्लाह की रजा होनी चाहिए,
اللہ کی عبدیت اور غلامی ہونی چاہیے، جینے کا یہ مقصد نہیں کہ خواہشات کے لیے جی رہا ہے۔ ہزاروں خواہشیں ایسی کہ ہر خواہش پہ دم نکلے، ایک خواہشات کا نہ ختم ہونے والا سلسلہ، ایک خواہش ختم ہوتی ہے پوری ہوتی ہے تو نئی خواہش جنم لے لیتی ہے اور سلسلہ ختم ہی نہیں ہوتا۔ تو ہزاروں خواہشیں ایسی کہ ہر خواہش پہ دم نکلے، بہت نکلے میرے ارما مگر پھر بھی کم نکلے، کہ دنیا کے اندر خواہشات آرزوئیں حسرتیں اس دل میں لیے ہوئے پیبند خاک ہو جاتا ہے، اس زمین کا لقمہ بن جاتا ہے، کیڑوں کی غذا بن جاتا ہے، خواہشات پھر بھی پوری نہیں ہوتی۔ اسی لیے حضرت علی کرم اللہ وجہ فرماتے تھے کہ بھائی ضرورت اور ایک ہے خواہش، تو خواہشات تو فرمایا کہ بادشاہوں کی بھی پوری نہیں ہوتی، خواہشات تو بادشاہوں کی بھی پوری نہیں ہوتی کیونکہ وہ کبھی ختم نہیں ہوتی، سلسلہ بڑھتا رہتا ہے، لیکن ضرورت اللہ فقیروں کی بھی پوری کر دیتا ہے۔ تو زندگی ایسی ہونی چاہیے کہ جس میں ضرورت پر اکتفا ہو، اور جب ضرورت پوری ہو جائے تو اس پر اللہ کا شکر ہو، اللہ نعمتوں کو بڑھاتا چلا جائے گا، زندگی میں خوشی آتی چلی جائے گی، راحت آتی چلی جائے گی۔ حرص و حوث کا پجاری نہ بنے، خواہشات کا پجاری نہ بنے، اور زندگی کا مقصد خواہشات نہ بنائے، زندگی کا مقصد اللہ کی رضا بنائے۔ تو رکاوٹ کیا چیز ہے؟ یہ خواہشات رکاوٹ ہے، اور قدم قدم پر موجود بھی ہے، کیونکہ نفس اندر ہے نا، یہ ساتھ لگا ہوا ہے، قدم قدم پر موجود ہے، اور جہاں یہ خواہشات موجود ہیں وہیں پر اللہ کا قرب بھی موجود ہے۔ اس خواہش پر قدم رکھ دے، اس کو کچل دے، اللہ کا قرب حاصل کر لے، تو اللہ کے قرب کے مواقع بھی موجود ہیں۔ حضرت بایزید بستامی رحمۃ اللہ علیہ رات کے وقت اللہ سے مناجات کر رہے ہیں، اور مناجات کرتے کرتے پھر راز و نیاز، یا اللہ اپنے قرب کا کوئی آسان سا راستہ بتا دیجئے، کوئی طریقہ بتا دیجئے کہ وہ آسان سا کوئی کام جس کو کر کے آپ کا قرب حاصل ہو جائے، کوئی زیادہ مشقت نہ کرنی پڑے، محنت نہ کرنی پڑے، کوئی آسان سا طریقہ بتا دیجئے۔ اللہ کی طرف سے الہام ہوا، دع نفسک وتعال، کہ اے بایزید اپنے نفس کو چھوڑ دے اور ہمارے پاس چلا۔ تو اللہ اور بندے کے درمیان جو رکاوٹ ہے وہ یہ نفس رکاوٹ ہے، اور نفس سے مراد کیا ہے؟ نفسانی خواہشات رکاوٹ ہے۔ جب آدمی ان خواہشات پر پاؤں رکھتا ہے، اگلا قدم تو اللہ کے پاس ہوتا ہے، اللہ کا قرب حاصل کرنا، اس کے تعلق کو حاصل کرنا، اس کے تعلق میں ترقی کا کرنا، یہ تو بہت آسان ہے، یہ کون سا مشکل ہے؟ مشکل اس لیے لگتا ہے کہ ہم نے اپنی خواہشات کو اپنا قبلہ و کعبہ بنا رکھا ہے۔ اللہ نے قرآن میں بھی کہا نا کہ اپنی خواہشات کو انہوں نے معبود بنا رکھا ہے، تو ہم نے ان خواہشات کو قبلہ و کعبہ بنا رکھا ہے، یہی وجہ ہے کہ مشکل نظر آتی ہے۔ مشکل نہیں ہے، بہت آسان ہے، کیونکہ اللہ نے انسان کو کسی ایسی چیز کا مکلف نہیں بنایا جو اس کے اختیار میں نہ ہو اور جو نہ کر سکتا ہو۔ جو کرنے کا حکم دیا وہ بھی اختیاری، اور جن چیزوں سے بچنے کا حکم دیا وہ بھی اختیاری، اور اگر کہیں پر کوتاہی ہو رہی ہے کرنے کے کام میں یا بچنے کے کام میں، اگر کہیں کوتاہی ہے وہ کوتاہی بھی اختیاری اور اس کی تلافی بھی اختیاری۔ تو بھائی تو تلافی کر لے نا، تیرے پاس اس کی چابی موجود ہے تو تالا کھول لے، کیوں غفلتوں کے اندر پڑا ہوا ہے؟ تو اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بات فرمائی کہ تم میں سے کوئی شخص اس وقت تک مومن نہیں ہو سکتا جب تک اس کی خواہشات اس دین کے تابع نہ ہو جائیں جس کو میں لے کر آیا ہوں۔ دین بھی کون سا دین؟ اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم لائے، اس دین کے تابع اپنی خواہشات کو کرنا ہے، اور اس کا جو پہلا درجہ، پہلا مرحلہ جو میں نے عرض کیا کہ ذہنی طور پر اپنے کو آمادہ کرنا۔ اگر ذہنی طور پر آمادہ نہیں کیا تو زندگی تذبذب میں گزر جائے گی، بہت سے لوگوں کی زندگی اسی تذبذب میں گزر جاتی ہے، کہتے جی اچھا دعا کر دو کہ ہم نیک بن جائیں، اور ابھی کسی کی دعا سے نیک بنتا ہے؟ کوشش سے بنتا ہے،
और किसी की दुआ भी जब कारगर होती है, जब तेरे अंदर कोई अज्म, कोई इरादा तो हो, तेरी कोशिश तो हो, फिर किसी की दुआ भी तेरे हक में कारगर होगी। कहे कोई जी दुआ कर दो कि मैं कराची पहुंच जाऊं तो पहुंच जाएगा, अरे कुछ तो करना पड़ेगा ना, कुछ जाने का असबाब इख्तियार करना पड़ेगा, को रखते सफर बांधना पड़ेगा, जब कहीं जाके कराची पहुंचेगा। हाँ दुआ ये होगी कि अल्लाह हिफाजत से पहुंचा दे, अल्लाह आसानी से पहुंचा दे, लेकिन कोई ये कहे कि दुआ करो कि पहुंच जाऊं तो कैसे पहुंच जाएगा, दुआ से तो नहीं पहुंच सकता, खुद कुछ करना पड़ेगा। इसलिए दुनिया के मामले में तो हम ये करते हैं, दुकान पे भी जाते हैं, नौकरी पर भी जाते हैं और दूसरे काम काज भी करते हैं, यहां तक कि दुनिया के मामले में एक एक आदमी कई के काम भी करता है कि अगर अगर जरूरत पूरी नहीं हो रही तो पार्ट टाइम जॉब भी करते हैं, किस लिए कि जिंदगी के अंदर आसानी आ जाए। तो दुनिया के मामले के अंदर तो असबाब को इख्तियार करते हैं, वहां कोई ये नहीं सोचता कि घर बैठे मुझे कुछ मिल जाए, मुझे कुछ करना ना पड़े, नहीं जानते कि कुछ करेंगे तो कुछ होगा, अगर नहीं करेंगे तो भूखे मर जाएंगे। अल्लाह ने दुनिया को असबाब से मुसब्बब किया है, तो जिस तरह दुनिया के मामले के अंदर कोशिश और काविश है, इससे कहीं ज्यादा कोशिश और काविश आखिरत के लिए होनी चाहिए, अल्लाह को राजी करने के लिए होनी चाहिए, और इससे ज्यादा वो कोशिश और काविश होनी चाहिए। यही वजह है कि अल्लाह ने आसानियां भी बहुत अता की, दीन के अंदर आसानी है, अद्दीन युसरुन, अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि दीन तो बहुत आसान है। किस एतबार से आसान है? ये नहीं कहा कि तुम दुकान को ताला लगा दो, बीवी बच्चों को छोड़ दो, बस मस्जिद में आकर बैठ जाओ, किसी जंगल में मुसल्ला डाल के बैठ जाओ, नहीं ये नहीं कहा, बल्कि इसकी तो नफी की, ला रहबानियत फिल इस्लाम, इस्लाम के अंदर रहबानियत नहीं है, इसकी तो नफी की। नहीं, आसानी भी बहुत दे दी, सबके साथ रहो, बीवी बच्चे माँ बाप बहन भाई सबके साथ रहो, और काम काज भी करो, नौकरी करो, तिजारत करो, ज़राअत करो, सनतकारी करो, सब कुछ करो, लेकिन एक चीज का ख्याल रखो कि कोई काम अल्लाह की मर्जी के खिलाफ ना करो, बस हर काम में ये ध्यान रखो कि अल्लाह नाराज ना हो, अल्लाह राजी हो जाए। अब दुकानदार है, दुकानदारी कर रहा है अल्लाह की रजा के मुताबिक, उसको राजी करने के लिए कर रहा है, वो दुकान भी उसे अल्लाह का कुर्ब दे रही है। एक मुलाजिम है, मुलाजमत कर रहा है, लेकिन अपनी मुलाजमत में खयानत नहीं करता, अपने काम को पूरा अंजाम देता है, ड्यूटी के अंदर वो डंडी नहीं मारता। आज तो ये भी बड़ी खयानत है ना, लोग ड्यूटी पर होते हैं और दोस्तों से बातें भी कर रहे होते हैं। अरे भाई वो जो वक्त है आपकी ड्यूटी का, वो दोस्तों से बातें करने का नहीं है, वो बीवी से बातें करने का वक्त नहीं है, खयानत है, कल अल्लाह को क्या जवाब देगा। फिर जो वक्त अपने जाती काम के अंदर सर्व कर दिया, उसकी तनख्वाह लेना कैसे हलाल होगा कि भाई एक आदमी 8 घंटे की ड्यूटी पे था और 4 घंटे तो बातें करते करते गुजार दी, यारी दोस्ती बीवी बच्चे, तो कहां उसने उस ड्यूटी का हक अदा किया? तो ये तो खयानत है, और तनख्वाह भी पूरी ले रहा है, तो कैसे हलाल होगी, कैसे जायज होगी? तो ड्यूटी को पूरा पूरा अंजाम देना, उसके अंदर खयानत ना करना। और अगर कोई नहीं देख रहा, अल्लाह तो देख रहा है, और ये लिखने वाले फरिश्ते तो लिख रहे हैं, तो फिर हिसाब तो अल्लाह को देना है ना। और ऐसा रिजक हासिल करके जिंदगी की बरकत चली जाती है, रिजक की बरकत चली जाती है, आमाल की बरकत चली जाती है। मैं ये अर्ज कर रहा हूं कि हर जगह अल्लाह के कुर्ब के मौके मौजूद है, बीवी बच्चों के पास है, बीवी बच्चों के हक को अदा करे, उनकी दिलजोई करे, उनके साथ नरम बर्ताव रखे, उनकी जरूरियात का ख्याल रखे, माँ बाप की खिदमत करे, तो हर हर जगह पर ये अल्लाह के कुर्ब को पा रहा है, अल्लाह के कुर्ब के अंदर ये तरक्की कर रहा है। खाली ये नहीं कहा कि मस्जिद में मुसल्ला बिछा के बैठ जा, नहीं ये नहीं कहा। हाँ, जब अल्लाह के हक की अदायगी का वक्त आ जाए, अब सारे कामों को छोड़कर अल्लाह के हक को अदा कर, अब ये मुकद्दम है। और जब ये हक अदा हो जाए, फंतशिरू फिल अर्ض वब्तहू मिन फज़लिल्लाह, कि जाओ जमीन पर मुंतशिर हो जाओ और अल्लाह के फजल को तलाश करो। और अल्लाह का फजल क्या है? वो रोजी है, वो रिज़क है, अल्लाह का फजल है। मस्जिद से बाहर निकलते हैं ना, अल्लाहुम्मा इन्नी अस'अलुका मिन फज़लिका,
कि बाहर जा रहे हैं फजल की दुआ मांग रहे हैं। फजल क्या है? रोजी है, रिजक। बाहर रिजक रखा है अल्लाह ने, रोजी रखी है, उसको तलाश करो, जाओ, लेकिन उसमें अल्लाह को राजी करके रोजी हासिल करो, अल्लाह को नाराज करके हासिल ना करो। तो दीन के, मैं ही हंस कर रहा हूं कि दीन के अंदर तो बड़ी आसानी है कि हर हर जगह पर एक ईमान वाला बंदा, उसके ईमान की ये बरकत है, ईमान की ये ताफीर है कि हर जगह हर मौके पर ये अल्लाह के क़ुर्ब को हासिल कर रहा है। दुकान पर है, तिजारत पर है, मुलाजमत पर है, खेती बाड़ी कर रहा है, माँ बाप के साथ है, बीवी बच्चों के साथ है, किसी मरीज की अयादत को जाता है, हर जगह अल्लाह के क़ुर्ब को हासिल कर रहा है। किसी भाई मुसलमान की दावत कबूल करता है, उसमें भी इसे अजर मिल रहा है कि हक मुस्लिम है। किसी से मुस्कुरा कर मिल लेता है, किसी भूले भटके को रास्ता बता देता है, को रास्ते से तकलीफ दे चीज को हटा देता है, अरे इस पर भी तो अजर मिल रहा है। तो जिंदगी का कौन सा हिस्सा ऐसा है अजर से, सवाब से खाली हो? तो मोमिन हर हाल के अंदर नफे के अंदर है। बस एक चीज का ख्याल जो अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाई कि तुम उस वक्त तक मोमिन नहीं हो सकते जब तक उसकी अपनी ख्वाहिशात को उस दीन के ताबे ना करो जिस दीन को फरमाया कि मैं लेकर आया हूं। जिंदगी बहुत आसान है, बस इतनी सी बात सीख ले, एक नुक्ता जो है वो समझ ले, एक नुक्ता जो है अपने अंदर बिठा ले, दिल नशीन और जहन नशीन कर ले कि अल्लाह के दीन की जो ख्वाहिशात है इसको गालिब करना है और अपनी ख्वाहिशात को मगलूब करना है, कमजोर करना है, अल्लाह के दीन की ख्वाहिशात को वो पूरा करना है। बस जिंदगी तो कामयाब जिंदगी है, यहां की जिंदगी भी कामयाब और वहां की भी कामयाब कि जिंदगी इस दीन के, दीन क्या है? अरे भाई दीन तो एक रोशनी है, एक नूर है, इस रोशनी के अंदर तो जिंदगी का सफर तय होता है, और अगर इस रोशनी को छोड़ दिया जाए तो अंधेरा है, और अंधेरों के अंदर आदमी भटक जाता है, गुमराही का शिकार हो जाता है। तो इस रोशनी की, इस नूर की हमें हर वक्त जरूरत है। घर में है, घर से बाहर है, दुकान पर है, मुलाजमत पर है, इस रोशनी की हमें जरूरत है कि जो इस रोशनी को मजबूती से पकड़ लेगा फिर वो कभी भटकेगा नहीं, फिर वो कहीं बेराह रवी का शिकार नहीं होगा। अल्लाह ताला हमें इस पर अमल की तौफीक अता फरमाए और ख्वाहिशात नफसानी से अल्लाह हमारी हिफाजत फरमाए। वाखिरु दावाना अलहम्दुलिल्लाह الحمد لله رب العالمين ولا عاقبة للمتقين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك اللهم وفقنا لما تحب وترضى من القول والعمل والفعل والنية والهدى إنك على كل شيء قدير اللهم ارزقنا حبك وحب حبيبك صلى الله عليه وسلم اللهم ارزقنا شهادة في سبيلك واجعل موتنا ببلد رسولك يا الله يا رحمن يا رحيم يا كريم يا ارحم الراحمين يا اكرم الاكرمين يا الله ہمارے گناہوں کو معاف فرما یا اللہ ہماری خطایا سے درگزر فرما یا اللہ اپنی محبت معرفت عطا فرما اپنی رضا والی زندگی یا اللہ نصیب فرما یا اللہ اپنے رضا والے کاموں کی توفیق عطا فرما یا اللہ ہمیں دین پر چلنے والا بنا یا اللہ دین کے تابع زندگی گزارنے والا بنا یا اللہ زندگیوں میں دین کو غالب کرنے والا بنا یا اللہ اس کی غلامی میں جینے اور مرنے کی توفیق عطا فرما یا اللہ خواہشات نفسانی کی پیروی سے ہماری حفاظت فرما لذات و شہوات سے یا اللہ ہماری حفاظت فرما یا اللہ ناجائز خواہشات سے ہماری حفاظت فرما یا اللہ اپنی زندگی میں دین کی خواہشات کو غالب کرنے والا بنا یا اللہ نفسانی خواہشات سے لڑنے والا بنا
उसका मुकाबला करने वाला बना। या अल्लाह जिंदगियों में रूहानियत को गालिब फरमा। या अल्लाह नफसानियत से हमारी हिफाजत फरमा। नफ्स व शैतान के मकाइद से या अल्लाह हमारी हिफाजत फरमा। या अल्लाह जाहिरी बातनी हर किस्मी तरक्यात अता फरमा। सबके दिलों के नेक इरादों को तमन्नाओं को अज़ग़ैब पूरा फरमा। या अल्लाह सबकी हाजात को पूरा फरमा। परेशानियों को दूर फरमा। बीमारियों से या अल्लाह हिफाजत फरमा। हर नागहानी बला और मुसीबत से या अल्लाह हिफाजत फरमा। ज़मीनी आसमानी आफात से या अल्लाह हिफाजत फरमा। मूजी अमराज से या अल्लाह हिफाजत फरमा। या अल्लाह सबके इल्म में अमल में रिज़्क में खूब खैर व बरकत फरमा। अबवाब रिज़्क या अल्लाह कुशादा फरमा। रिज़्क हलाल अता फरमा। आसान अता फरमा। बरकत वाला अता फरमा। या अल्लाह कभी किसी को मखलूक का मोहताज न बना। या अल्लाह हमेशा अपने दर का साहिल और भिखारी बना। अपने दर का मंगता और सवाली बना। अपने गैर से या अल्लाह हमारी उम्मीदों को खता फरमा। अपनी ज़ात आली का यकीन हमारे दिलों में पैदा फरमा। या अल्लाह हर उम्मीद को अपनी ज़ात से वाबस्ता करने वाला बना। या अल्लाह ईमान की तरक्की आज़ा की सलामती अता फरमा। हर मोहताजी माजूरी से या अल्लाह हमारी हिफाजत फरमा। या अल्लाह हमारे मुल्क पर अपनी रहमतों का नुज़ूल फरमा। इस मुल्क को अमन का सलामती का गहवारा बना। या अल्लाह लोगों को राहत और खुशियाँ अता फरमा। हर किस्म की परेशानियों को दूर फरमा। या अल्लाह हर किस्म के इंतशार से इफ्तराक से इस मुल्क की हिफाजत फरमा। या अल्लाह जो इस मुल्क में इंतशार और इफ्तराक फैलाना चाहे ए अल्लाह तू उसे तबाह व बर्बाद फरमा। बेनामो निशान फरमा। कैफर किरदार तक पहुँचा। ऐसे लोगों को या अल्लाह बेनकाब फरमा। ऐसों के वजूद से या अल्लाह इस मुल्क को पाक फरमा। या अल्लाह इस मुल्क में मुआशी मुआशरती और अखलाकी इस्तेहकाम अता फरमा। हर किस्मी बदअमनी बेचैनी बेसुकूनी को दूर फरमा। या अल्लाह महंगाई के गिरानी के अज़ाब से नजात अता फरमा। सबके गुजर बसर को आसान फरमा। या अल्लाह सबके सफ़ेद पोशी के भरम को कायम फरमा। किसी को मखलूक के आगे रुसवा न फरमा। या अल्लाह मखलूक के आगे सवाल की जिल्लत से बचा। ए अल्लाह इज्जत आबरू वाली ज़िंदगी अता फरमा। सत्तारियत वाली ज़िंदगी अता फरमा। या अल्लाह अफ़ो दरगुज़र का मामला फरमा। या अल्लाह हर किस्म के इब्तिला से आजमाइश से या अल्लाह हमारी हिफाजत फरमा। हमारे घर वालों की हिफाजत फरमा। या अल्लाह सबकी औलादों को नेक सालेह बना। आँखों की ठंडक बना। वालिदैन के लिए राहत का ज़रिया बना। वालिदैन को औलाद की खुशियाँ देखना या अल्लाह नसीब फरमा। या अल्लाह बे औलादों को नेक सालेह औलाद अता फरमा। जो औलाद नरीना चाहते हैं या अल्लाह नेक सालेह बेटे अता फरमा। सबकी दामन मुराद को या अल्लाह खुशियों से राहतों से नेमतों से बरकतों से या अल्लाह भर दे। हर दुख को हर गम को हर परेशानी को या अल्लाह दूर फरमा। जो बच्चे बच्चियां या अल्लाह बे निकाहे बैठे हैं ए अल्लाह निबाह वाले जोड़ के रिश्ते अता फरमा। तमाम वालिदैन को इस फरीजे से सुबुकदोश फरमा। वालिदैन की आंखों को ठंडक और राहत अता फरमा। या अल्लाह अपनी रहमतों का बरकतों का राहतों का नुज़ूल फरमा। ज़हमतों को या अल्लाह दूर फरमा। या अल्लाह हमें आफियत दारैन अता फरमा। रब्बना तक़ब्बल मिन्ना इन्नका अंतस समीउल अलीम व तुब अलैना इन्नका अंतत तव्वाबुर रहीम व जज़ल्लाहु अन्ना मुहम्मदन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मा हुवा अहलु व सल्लल्लाहु तआला वसल्लम अला नबी करीम आमीन बिरहमतिका या अरहमर राहिमीन।